अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो है बरमूदा ट्रायंगल, जिसे डेविल्स ट्रायंगल यानी कि शैतानी मसलस या शैतानी तिकोन के नाम से भी जाना जाता है। ये नॉर्थ अमेरिका में मौजूद है। यहाँ बहुत बड़ी तादाद में एयरक्राफ्ट और शिप्स गायब हो चुके हैं। इस ट्रायंगल के वर्टिसेस जो हैं वो है मियामी, फ्लोरिडा, प्योर्टोरिको और बरमूदा है। इस ट्रायंगल का टोटल एरिया तकरीबन 1300,000 से लेकर 3900,000 किलोमीटर स्क्वायर पर मुश्तमिल है। 17 सितंबर 1950 में आर्टिकल शाया हुआ था। द मियामी हेरल्ड एक एसोसिएटेड प्रेस था जो कि एडवर्ड वेन विंकल जोन्स ने लिखा था कि बहुत बड़ी तादाद में एयरक्राफ्ट और शिप्स लापता हो रहे हैं, जिसमें फ्लाइट 19 भी शामिल है। फ्लाइट 19 5 यूएस नेवी ग्रूमन TBM एवेंजर टॉर्पेडो बॉम्बर्स का ग्रुप था जो ट्रेनिंग मिशन पर थे। फ्लाइट लीडर के मुताबिक वो किसी सफ़ेद पानी में दाखिल हो रहे थे। उन्होंने कहा कि कुछ ठीक नहीं लग रहा है, हमें नहीं पता हम कहाँ हैं, अब पानी हरा हो रहा है और सफ़ेद नहीं है। और उसके बाद उनसे राब्ता मुनक़ता हो गया और फ्लाइट 19 का कुछ पता ना चला। तो इतनी बड़ी तादाद में शिप्स और एयरक्राफ्ट के गायब हो जाने को क्या है, एक नॉर्मल बात कंसिडर करेंगे या फिर ट्रायंगल को एक पैरानॉर्मल लोकेशन करार देंगे। जो वाक़यात रोनुमा हुए इस समंदर पर वो हम आपको बताते हैं। 1492 में क्रिस्टोफर कोलंबस और सेंटा मारिया क्रू ने गुनहामी पर लैंड होने से पहले एक सफ़ेद चमकती रोशनी देखी। सन 1800 में USS पिकरिंग नामी जहाज जो गॉडलप से डेलावेयर की तरफ रवाना हो रहा था वो लापता हुआ और बोट पर 90 लोग मौजूद थे। सन 1814 में USS वेस्ट नामी शिप लापता हुआ जिसकी आखिरी पोजीशन कैरिबियन थी। उसमें लापता होने वालों की तादाद 140 थी। सन 1824 में USS वाइल्ड कैट नामी शिप जो क्यूबा से टॉमकिंस की तरफ रवाना हो रहा था वो लापता हुआ और उस आइलैंड पर उस वक्त उस बोट 14 लोग मौजूद थे। सन 1918 में USS साइक्लोप्स नामी शिप लापता हुआ जो बारबाडोस से बाल्टीमोर मैरीलैंड की तरफ रवाना हुआ और 306 क्रू पैसेंजर्स के साथ लापता हुआ। सन 1921 में कैरल ए डियरिंग शिप गायब हुआ। सन 1925 में SS कैटोपैक्सी नामी शिप लापता हुआ। सन 1914 में USS प्रोटियस नामी शिप लापता हुआ। सन 1914 में USS प्रोटियस नामी शिप लापता हुआ जिसमें 58 लोग मौजूद थे। तो 1914 में ही USS न्यूरियस नामी शिप लापता हुआ जिसमें 61 लोग शामिल थे। सन 1958 में रेवोनॉक A43 नामी शिप लापता हुआ। सन 1963 में SS मरीन सल्फर क्वीन नामी शिप लापता हुआ। वो शिप 39 क्रूमैन पर मुश्तमिल था और उसमें 15,260 टन सल्फर मौजूद था। 22 दिसंबर 1967 में मियामी के होटल का ओनर और शिप सेलर डैम बुरैक क्रिसमस लाइट्स देखने गए और शिप के पैसेंजर्स समेत लापता हो गए। सन 1918 में HMSC ST लॉरेंट नामी शिप लापता हुआ। सन 2015 में 14 साल के 2 लड़के ऑस्टिन स्टीफेंस एंड पेरी कोहे एक फिशिंग ट्रिप के लिए 19 फुट बोट में रवाना हुए। कोस्ट गार्ड्स ने 1500 स्क्वायर नॉटिकल माइल तक सर्च किए। बरमूदा से 2 बोट पाई गईं पर वो 2 लड़के दोबारा कभी नजर नहीं आए। सन 2015 में ही SS एल्फेरो नामी शिप जो 33 अफराद पर मुश्तमिल था जो बहामास से रवाना हुआ और फिर कभी नहीं मिला। सन 2020 में 29 फीट ब्लू एंड वाइट मैको कैबिन वेसल गायब हुआ और बोट पर 20 लोग मौजूद थे। 30 जनवरी 1948 में स्टार टाइगर फ्लाइट जो एजोर्स से बरमूदा जा रही थी वो गायब हुई और 17 जनवरी 1949 में स्टार एरियल नामी फ्लाइट जो बरमूदा से किंगस्टन रवाना हुई वो भी लापता हुई। 28 दिसंबर 1948 में डॉगलास DC-3 एयरक्राफ्ट नंबर NC 1602 लापता हुआ जो सैनजुआनपोर्टोरिको से मियामी की तरफ जा रहा था। उस एयरक्राफ्ट का भी कोई निशान नहीं मिला और उसमें 32 लोग मौजूद थे। 16 सितंबर 1955 में कोनेमरा 4 लापता हुआ। 28 अगस्त 1963 KC-135 स्ट्रेटो टैंकर्स एयरक्राफ्ट क्रैश होकर बरमूदा में गिरा। बरमूदा ट्रायंगल को डेविल्स सी, डेविल्स ट्रायंगल, ड्रैगन्स ट्रायंगल और फॉर्मोसा ट्रायंगल भी कहा जाता है और इसे एक पैरानॉर्मल लोकेशन भी करार दिया गया है। बरमूदा के समंदर में बैरी जहाज का सिमत मालूम करने वाला आला काम करना बंद कर देता है। जी व्यूअर्स, तो बस आज के लिए बस इतना ही। अब इंशाल्लाह हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे और टिल देन अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।